क्या आपने कभी सोचा है कि हम बचपन में जो चिड़िया देखते थे वह कहाँ चली गई हैं? पहले तो यह हर घर में दिखाई देती थी। सुबह सुबह उठकर उसकी आवाज सुनकर हमारा दिल खुश हो जाता था। यह हमारे घरों में घोंसला बनाती थी और अपने बच्चों को पालती थी और यह हमारे घर को कीड़ों से बचाती थी। लेकिन अब ये कहीं नजर नहीं आती, ये विलुप्त हो रही है। इसका कारण हम इंसान हैं। हम इंसानों को शर्म आनी चाहिए, हमारी वजह से इसको रहने के लिए घर नहीं बचा। हमने अपने स्वार्थ के लिए इस चिड़िया को भुला दिया। अगर हमने अभी कुछ नहीं किया तो यह विलुप्त हो जाएगी। इसीलिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा